क्या तुम्हें भी ऐसा ही लगता है कि तुम्हें हिचकी इसीलिए आती है क्योंकि तुम्हारी वाली तुम्हें याद करती है? देख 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 छोटे की मुस्कान। रहा नहीं जाता। तो देखो मेरे मित्र, ऐसा कुछ नहीं होता। हमें हिचकी तब आती है जब हम गटागट ज्यादा खाना जल्दी लपेट देते हैं या ज्यादा पानी जल्दी लपेट देते हैं या अचानक से हमारा बॉडी टेम्परेचर कम हो जाता है तो हमारे डायफ्राम मसल को झटका लगता है। हो सॉरी, तुम्हें तो पता ही नहीं है कि ये डायफ्राम मसल क्या होता है। तो देखो, ये एक मसल होता है जो कि सांस लेने और छोड़ने में मदद करता है, और जब ये मसल अचानक से सिकुड़ जाता है तब हवा सन से लंग्स के अंदर चला जाता है और ओकल कोड बंद हो जाता है और फिर क्या, अचानक से हो गया मशीन चालू। डी चू डी चू।